हेलो एंड वेलकम टू इग्नाइटेड माइंड्स। आई वेलकम यू ऑल टू द हिंदू न्यूज़पेपर एनालिसिस इन द डिस्कशन ऑफ 27th of August 2024। वी विल बी गोइंग थ्रू ऑल द न्यूज़ आर्टिकल्स व्हिच आर हाइलाइटेड ऑन योर स्क्रीन्स। यू कैन सी दैट फर्स्ट टू आर्टिकल्स टॉक अबाउट द रीजन बलूचिस्तान। एक टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में एक्सप्लेन सेक्शन में आर्टिकल आया था और दूसरा इज द रीसेंट न्यूज़ ऑफ थ्री मिलिटेंट स्ट्राइक्स इन थ्री रीजन्स ऑफ बलूचिस्तान जहाँ पे 38 लोगों की डेथ हुई है। दिस इज़ अ न्यूज़ फ्रॉम द फ्रंट पेज। ठीक है, नाउ गोइंग थ्रू द न्यूज़ यू विल आल्सो अंडरस्टैंड दैट व्हाट एक्चुअली इज़ द क्राइसिस इन बलूचिस्तान, ईरान एंड अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। हाउ इज़ द ट्राइंगल गेटिंग इन्वॉल्व एंड वट आर द ऑर्गनाइजेशंस लाइक जैश अल अदल एंड एंटी ईरान बलोच मिलिटेंट ग्रुप, हाउ आर दे वर्किंग इन दिस रीजन। नेक्स्ट वी विल ऑल्सो सी द अमित शाह अनाउंसमेंट एंड द क्रिएशन ऑफ फाइव न्यू डिस्ट्रिक्ट फॉर द यूटी ऑफ लद्दाख। वी विल ऑल्सो सी फाइव टू फोर टू फाइव आर्टिकल्स अबाउट द हेल्थ केयर सेक्टर ओनली। First talks about the prevalence of fear among the women at large scale from childhood till the old age. Second talks about the healthcare workers and their safety and the self-examination of the whole system. Third article talks about the violence in healthcare system, and this violence is against the doctors also, against the patients also. Okay? The people who are involved in healthcare, everyone is facing violence, whether he is a patient or anyone else. Lastly, there is one more editorial which talks about the timely probe, the fourth editorial, that how to investigate the cases of the nature of rape and how we can reform our current structure. Lastly, there are some technical terms about the tools which you can see in the doctor's office, like whenever you visit a doctor, he uses some tools, some machines like thermometer, sphygmomanometer, manometer, and other tools to understand your body parameters. How much is the temperature? How much is the blood pressure? How much are you comfortable in breathing? How much are you comfortable in sitting properly, walking, talking? What all are the tools which are there in the doctor's office? We need to understand that also. Lastly, we also need to see that there is a new definition which Ministry of Education or Education Ministry has come up with. The definition talks about the literacy and total literacy. ठीक है, दोनों चीजें देखेंगे. Lastly, there are rebel groups and there is a letter which is making rounds in the social media about Mizoram being used as a training ground. And recently, RBI has recently a pilot project for unified lending interface. This platform is for making the credit easy for government. We will see how this platform will work and for whom will it be beneficial. This is working on pilot basis. Now, RBI governor has said that we will start this project for the whole nation. Done. Let's begin the discussion with the UPSC PYQ, which was asked in 2024. This question talks about the office of the Speaker of Lok Sabha. For your kind information, I want to tell you that office of the Speaker usually 10 to 20 times comes into news every year. Office of the Speaker is something which is a part of your static portion. You, wherever you stumble upon this office, wherever you stumble upon Speaker word, whether it's in newspaper, current affairs magazine, or your static Lakshmikant, NCRT, any of the sources you stumble upon, this word speaker, pay more attention to it. Because some way or the other way, this question is going to come. Either in prelims, mains, or in indirect manner. You need to highlight the provisions. You must be aware of this office. 2020,
It was in news 2024. It is in news 2024. It is in news 2023. It was in news. And if you have missed, if you are yet to understand what is Office of Speaker, it was covered in 23rd of June 2024. Is newspaper mein ye cover hua tha. Explained section mein cover hua tha. You can go and read it out, or you can open your Lakshmikant or any of the NCRTs which covers the topic and understand it. See the simple meaning and the simple thing which was asked in this question was ki jab ek speaker ko office se nikala ja raha hai, theek hai, to ek resolution pass hoti hai Lok Sabha mein ki hamara jo speaker hai, we do not want him as a speaker, so we need another speaker or whatsoever means it is, they will come up, the members of the Lok Sabha, they will come up with a majority share and they will request the speaker to admit a resolution for the removal of the speaker. Once this resolution is admitted in the Lok Sabha, then there will be voting on this resolution. In this case, in every case of voting, jab bhi voting hogi Lok Sabha mein, to speaker preside kar raha hota hai session ko. Theek hai? On the chair, speaker is presiding the session. But when the speaker, the removal of speaker is in consideration, at that point of time, speaker cannot preside. Because ye waisi baat ho gai ki aap apne case ke khud judge ho, which is against the principles of natural justice. You cannot be a judge of your own case. Isiliye speaker jo hai preside nahi karega. He shall not preside. Next is, he shall not have the right to speak. Do you think that this right to speech should be taken away for any of such office? Let's keep it aside. He shall not be entitled to vote on the resolution in the first instance. This provision is clearly written in all of your texts that he can vote in the first instance. See, the voting of speak is something which is confusing always. Speaker vote kab karta hai? Theek hai? Speaker jab preside kar raha hota hai kisi session ko, to voting ke naam pe he has a casting vote, not the vote in first instance. Theek hai? When there is tie in the voting, ki 30 vote ek ko aa gaye, 30 vote, 30 votes are saying yes, 30 votes are saying no to pass a bill or a resolution, at this point speaker will cast a casting vote to break the tie. One thing, okay, this is when speaker is presiding the session. But in the subsequent manner jo hum abhi discuss kar rahe hain, that is when his own resolution of removal is under consideration, then speaker preside hi nahi kar raha hai. So speaker act kar raha hai as a normal member of the house. When he is acting as a normal member of the house, he can vote in the first instance. But when it comes to equality of votes, jab speaker ka vote bhi dal gaya, ya speaker ka vote abhi tak nahi dala hai, aur votes ke beech mein aisa hua hai ki 30 votes bol rahe hain ki speaker ko nikalo, 30 votes bol rahe speaker ko mat nikalo, hai na, at that time speaker cannot vote. Theek hai? Because his vote is now challenging. It will change all the dimensions of the discussion and the resolution. Okay? At that point, he cannot vote. But in the first instance, he can vote. Understood? So, yahan pe answer A hoga, because he has right to speak, he has right to vote in the first instance, but he cannot preside the session. Bahut hi zyada basic question tha ye. Bahut hi easy question tha. Sab logon ne padha hoga. Aram se padha hoga. Nahi padha hai, to aap ek bar apni book khol ke dekh lijiye. Now, understanding Balochistan. यहाँ पे पहली चीज़ जो हमें इस editorial से, ये news article जो headline में आया है आज, इससे याद रखनी है, that is these three regions, Musakhail, Kalat and Bolan districts. ये तीन districts है ऐसे, जहाँ पे तीन strikes की है militants ने अभी और 38 लोगों की जान गई है. ठीक है? And at least 21 militants were killed by the security forces of the region. ठीक है? During the attacks. Now,
Before we understand that what is this, why are these strikes going on, and what is this Balochistan region facing a crisis? Because there is an editorial in the explained section also in today's newspaper only, which makes it a point of attention for all the readers, including those who are setting your paper. Take care. So understand Balochistan. Where is this region located? अगर आप इंडिया का वेस्टर्न साइड देखो, ठीक है, और पाकिस्तान का ये वाला साइड देखो, तो दिस इज द रीजन जहाँ पे एक टाइम पे देर यूज टू बी पीपल ऑफ द सेम ओरिजिन ऑफ बलूचिस्तान, बट नाउ दे आर कॉन्सेंट्रेटेड ऑन दिस रीजन. ठीक है, ये जो ट्राइंगल वाला रीजन है, हेयर दे आर कॉन्सेंट्रेटेड मोर. वॉट दे एक्चुअली वॉन्ट, वॉट दीज बलूच पीपल वॉन्ट, ऑल द पिंक शेडेड एरिया, वॉट दे एक्चुअली वॉन्ट, दे वॉन्ट बलूच फेडरेशन, दे वॉन्ट बलूच फेटर्निटी, दे वॉन्ट देयर राइट्स टू बी प्रोटेक्टेड, बिकॉज देर हैव बीन प्रोटेस्ट एट लार्ज स्केल बाई द ह्यूमन राइट्स ऑर्गनाइजेशन दैट दीज बलूच पीपल आर फेसिंग थ्रेट्स, जेनोसाइड, मिलिट्री अटैक्स एंड इलिटरेसी, पॉवर्टी, अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट एंड अनसैनिटरी कंडीशन विच दे आर फेसिंग. That is the main problem with all of these people. Now, understanding that how this Balochistan crisis actually happened, we need to go in detail about the three countries, that is Pakistan, Iran, and Balochistan. How did this region form? Basically, it was the Kalat region, the Kalat Valley, जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, this Kalat district. दिस वॉज द मेन सेंटर ऑफ बलूचिस्तान, जहाँ के खान थे, और वहीं से स्टार्ट हुआ दिस बलूचिस्तान फेडरेशन एंड दिस बलूच पीपल. सो देर इज अ मेन पार्टी जो यहाँ पे अभी बलूचिस्तान में ये पूरा प्रोटेस्ट एंड रैलीज को टैकल कर रही है, दैट इज बलूच यकजहती कमिटी. वट इज यकजहती? यकजहती मीन्स द कम्युनिटी. ठीक है, कम्युनिटी मीन्स टुगेदरनेस, यूनिटी. ठीक है, यकजहती मीन्स यूनिटी, यूनियन. दिस बीवाईसी हैज कॉल्ड फॉर अ बलोच राजी मुची. ठीक है, बलोच राजी मुची, दैट इज बलोच नेशनल गैदरिंग इन द ग्वादार सिटी रिसेंटली. ग्वादार कहाँ पे है? इज द पोर्ट सिटी. ठीक है, जो बहुत ही ज्यादा न्यूज में है बिकॉज ऑफ द पोर्ट डेवलपमेंट्स. Why are they protesting? Because of the human rights violation, the resource exploitation, and the government's inability to provide basic amenities to the people in this province. जो main towns है यहाँ पे, जहाँ पे crackdown हो रहा है, जहाँ पे ये protests हो रहे हैं, it's Gwadar, the hub, the Mastang, and the Quetta. ये कुछ ऐसे शहर हैं जहाँ पे प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे हो रहे हैं. इसके साथ साथ द बलोच प्रोटेस्टर्स हैव ऑल्सो मार्च्ड फ्रॉम तुरबात टू इस्लामाबाद. दीज आर सम सिटीज इन पाकिस्तान. अंडरस्टैंड वन थिंग, व्हाट यू नीड टू डू इज इन दिस डिस्कशन ऑफ बलूचिस्तान, वन इज टू कीप अ नोट ऑफ सिटीज. वन इज मुसाखेल, कलात, दिस वॉज वंस अ कैपिटल सिटी ऑफ बलूचिस्तान. बोलान, दीज आर डिस्ट्रिक्ट. फाइंड आउट सम मोर सिटीज इन देयर. ठीक है, बट देर आर नॉट, हाँ, ग्वादार इज देयर. वेयर इज ग्वादार लोकेटेड? एंड देन पिन पॉइंट दीज लोकेशंस ऑन योर मैप्स. वंस यू आर डन विद दैट, और कीप अ लिस्ट ऑफ दीज लोकेशंस, बिकॉज दीज आर द लोकेशंस जो भी वेस्ट एशिया की लोकेशंस है, पूरी की पूरी न्यूज में होती है, और जो जो न्यूज में होती है वही आपके पेपर में आती है. अंडरस्टैंड इट? ठीक है, यहां तक समझ में आ गया कि यहाँ पे अभी प्रोटेस्ट चल रहे हैं किसके अगेंस्ट में? ऑल द वायलेशंस ऑफ ह्यूमन राइट्स एंड गवर्नमेंट्स एक्सप्लॉयटेशन. व्हाट आर द मेन रीजंस फॉर दीज प्रोटेस्ट? ठीक है, सो द रीसेंट प्रोटेस्ट बेसिकली स्टार्टेड फ्रॉम द बलूचिस्तान लॉन्ग बैक हिस्ट्री. इन 1947 इट वॉज द खान ऑफ कलात. I told you Kalat Valley, the first district which we saw today, Musakhail and Kalat. The Khan of Kalat announced the formation of the independent state in Balochistan in 1947 only. Okay. And
Till this time, the struggle is going on. Under the leadership of this Khan of Kalat, they signed the instrument of accession in 1948 at the time of Pakistan's independence. अब 1948 में जैसे हमारे स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया था इंडिया के साथ, वैसे ही हमारे इस रीजन ने पाकिस्तान के साथ कोलैबोरेट किया इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के थ्रू, और पाकिस्तान की गवर्नमेंट यहाँ पे जो है इस स्टेट को अब ये पाकिस्तान की स्टेट के साथ चला गया. एंड वंस द पाकिस्तान गॉट इंडिपेंडेंस, ग्वादर एट दैट टाइम वॉज अ रीजन अंडर द सल्तनत ऑफ ओमान. ठीक है, इफ़ यू रिमेंबर द मैप प्रॉपरली, ग्वादर इज हेयर इन ईरान ओनली. ठीक है, ईरान के इधर वेस्ट साइड में होगा ग्वादर, बंदर अब्बास के इधर वेस्ट में है वो ग्वादर. अंडरस्टैंड? नो नो, ग्वादर इज हेयर, यहाँ पे है चाबार, सॉरी. दिस ग्वादर रीजन केम अंडर द रूल ऑफ ईरान, बट ग्वादर वॉज लेटर परचेज बाई पाकिस्तान एंड इट मर्ज विद पाकिस्तान एंड नाउ इट्स अ पार्ट ऑफ सी पैक. पाकिस्तान वॉज एबल टू परचेज इट इन 1958, और इसके बाद ये पूरा रीजन जो है एक वन यूनिट स्कीम के अंदर आता है. वन यूनिट स्कीम टॉक्स अबाउट द सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर्स, बट इट नेगेटेड द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ फेडरलिज्म, बिकॉज एनी कंट्री विच has a history of colonialism, which has a history of rule of foreign powers, will have these problems that there will be unrest and separatism. Similarly, there is separatism and unrest in our regions also, like Jammu and Kashmir, north, east. We also have left-wing extremism in our other states like Chhattisgarh, Jharkhand and Odisha. Okay? This kind of tendency to separate from the nation is basically because of the facts of colonial history. Okay? Now, understanding that, how to tackle it? It should not be tackled with crude centralization. Okay? Rather, it should be dealt very precisely and finely with delegated legislation, with federalism, quasi-federalism. बट इन पाकिस्तान दैट इज नॉट द केस. पाकिस्तान में ये ओवर सेंट्रलाइजेशन कर रहे हैं. ओवर सेंट्रलाइजेशन से पावर का मिसयूज हो रहा है, जिसकी वजह से वहाँ के बेसिक प्रिंसिपल्स वायलेट हो रहे हैं, और बलूचिस्तान में ऐसा एक फीलिंग आ रहा है दैट वी शुड नॉट बी पार्ट ऑफ दिस लैंड एनी मोर. सो बलूचिस्तान विच अकाउंट्स फॉर अराउंड 44% ऑफ पाकिस्तान लैंड मास एंड हैज हाई मिनरल resources like copper, gold, coal, natural gas. It accounts for 14% of national road network and 4.5% of Pakistan's GDP. Still, this region is being neglected on the path of development by the Pakistani policies. Take care. That is the main reason for this region to come into come on the roads and start protesting against the government. The main role of China in this region should be understood in a larger prism, because agar hum China ka role yahan pe samjhe through CPEC, through BRI and the Chinese investments in this region, then only we will be able to understand it in a better way, that how actually the international diplomatic agencies and international diplomatic shift of power is working in this region. Agar aap dekho, so the players in this Balochistan region are basically, they have invested in mining, energy, airport, expressways through CPEC. China ka investment jitna zyada yahan pe aayega, utna hi zyada foreign influence aayega, utna Pakistan jo hai wo oblige ho jayega, usko zyada लिवे देना पड़ेगा चाइना को. किस चीज के लिए? रिगार्डिंग कि चाइनीज इंटरेस्ट्स यहाँ पे फुलफिल हो जाए. देयरफॉर कश्गर चाइना ट्रेवर्सेस थ्रू द लेंथ ऑफ द पाकिस्तान एंड एंड्स इन ग्वादर, क्योंकि ये जो पूरा सीपेक यहां से जा रहा है, ठीक है, दिस कम्स टू ग्वादर. ठीक है, एंड ग्वादर इज द एग्जिट पोर्ट ऑफ दिस, देन इट विल टेक द सी रूट. ठीक है,
the road. This is Gwadar. But understand that this whole region, this whole Balochistan, comes in the contact of the CPEC. CPEC यहाँ से ही होके गुजरेगा. And once CPEC passes through this region, understand that what will happen to the natives of this region, that are the Baluch people. ठीक है, ग्वादार 40 साल की लीज पे है. किसको? चाइनीज फर्म्स को. चाइनीज नेवल प्रेजेंस इन दिस रीजन हैज एनहैंस्ड इट्स एबिलिटी टू प्रोजेक्ट पावर इन टू द पर्शियन गल्फ, प्रोटेक्ट इट्स एनर्जी सप्लाईज इन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज. तो पूरा जो यहाँ पे रीजन है, ठीक है, ये जो रीजन है यहाँ पे हमारा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज आ जाएगा, आगे पर्शियन गल्फ आ जाएगा. इस पूरे रीजन में पावर डोमिनेंस एस्टैब्लिश करने के लिए चाइना इज डूइंग ऑल ऑफ दिस. द लार्जर पिक्चर, द बिगर पिक्चर इज दिस, दैट नाउ दिस इज नॉट द ओनली केस दैट चाइना इज इन्फ्लुएंसिंग दिस रीजन, बट चाइना इज ऑल्सो इम्पैक्टिंग द पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इन कराची थ्रू दिस सीपेक प्रोजेक्ट. एंड अंडरस्टैंड दैट इन बलूचिस्तान इट इज बींग नाउ सेड दैट दोज हु आर वील्डिंग पावर दे मस्ट लिसन टू द बलूचिस्तान एग्रेवेटेड वॉइस एंड मस्ट शो कंपैशन टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ बलूचिस्तान बिकॉज देर आर एक्चुअल प्रॉब्लम्स. दीज आर द चैलेंजेस विच आर नेबरहुड इज टैकलिंग. ठीक है, बिकॉज दैट नेबरहुड इज बेसिकली बिल्डिंग अ नेशन स्टेट विच इज प्योरली बेस्ड ऑन रिलीजन विच विल नॉट वर्क, बिकॉज रिलीजन के नाम पे आप इकोनॉमिक इशूज को डिग्रेड नहीं कर सकते, इकोनॉमिक इशूज को सेपरेट नहीं कर सकते. यू नीड टू टेक केयर ऑफ ऑल ऑफ दीज थिंग्स, बोथ द थिंग्स, वन इज द नेशन स्टेट एंड वन आर द इकोनॉमिक इशूज, सोशल इशूज, ह्यूमन राइट्स, एवरीथिंग. नॉट ऑल इज अंडर द रिलीजन. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट इज सी, वी ऑल हैव बीन विटनेसिंग दैट द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर हैज़ बीन डिवाइडेड एंड हैज़ बीन थ्रू द रीऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस. एंड इसमें अब हमने ये देखा दैट कश्मीर का अलग हो गया यूटी एंड लद्दाख का अलग हो गया यूटी. लद्दाख का जो यूटी है इट हैड ओनली टू डिस्ट्रिक्ट अर्लियर, वन वॉज लेह, अनदर वॉज कारगिल. ठीक है, दो डिस्ट्रिक्ट थे. बट नाउ सिंस द लद्दाख इज डिमांडिंग द रिकॉग्निशन ऑफ लद्दाख अंडर सिक्स शेड्यूल एंड द प्रोटेक्शन ऑफ सिक्स शेड्यूल, वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट वट एक्चुअली इज होम मिनिस्ट्री डीलिंग विद. ठीक है, होम मिनिस्ट्री ने अभी अनाउंस किया है कि 5 नए डिस्ट्रिक्ट बनाए जाएंगे लद्दाख में. ठीक है, तो अंडरस्टैंड इट, यूटी में डिस्ट्रिक्ट बनाने की पावर किसके पास है? होम मिनिस्ट्री के पास. सबसे पहला पॉइंट है ये प्रिलिम्स का. ठीक है, इससे पहले लद्दाख में बस 2 डिस्ट्रिक्ट थे, अब लद्दाख में कितने डिस्ट्रिक्ट हो गए? 7 डिस्ट्रिक्ट. ये दूसरा पॉइंट है. तीसरा पॉइंट, लद्दाख का ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? आप चांगथांग. ये वो रीजन है जहां पे पश्मीना शॉल बनती है. पश्मीना शॉल हैज रिसेंटली गॉट द GI टैग. अंडरस्टैंड दिस ऑल्सो. लद्दाख का जो वेस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट होगा दैट विल बी द्रास. अंडरस्टैंड दिस ऑल्सो. तो दीज आर सम ऑफ द पॉइंटर्स ऑफ प्रिलिम्स. अंडरस्टैंडिंग दिस वी ऑल्सो नीड टू लिसन टू आर वॉइसेस एंड अंडरस्टैंड दैट वॉट आर द अदर इम्पैक्ट्स ऑफ दिस डिसीजन एंड वॉट आर द अदर सिग्निफिकेंस ऑफ लद्दाख. इफ यू सी, लद्दाख इज द मोस्ट सिग्निफिकेंट रीजन एंड इट हैज अ जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन जहां पे एक साइड से चाइना एंड एक साइड से पाकिस्तान थ्रू द पाकिस्तान ऑक्यूपाइड टेरिटरी इज शेयरिंग बॉर्डर द मोस्ट टू हॉस्टाइल नेशंस ऑफ इंडिया. ठीक है, एंड लद्दाख इज नोन एज द लैंड ऑफ पासेस. लद्दाख इज नोन एज द लैंड ऑफ पासेस, या जिसको बोलते हैं दाख लैंड. ठीक है, दाख इज पास इन लद्दाखी लैंग्वेज. लद्दाख इज एट द क्रॉस रोड्स ऑफ साउथ एशिया. यहाँ पे जो ईस्टर्न एशिया, सेंट्रल एशिया, साउथ एशिया पूरे का लिंक यहाँ पे लद्दाख के थ्रू बन सकता है. सिग्निफिकेंस
इट एक्ट्स एज अ बफर जोन बिटवीन द टू होस्टाइल नेशंस ऑफ इंडिया, ठीक है, एंड लद्दाख हैज हाई टूरिज्म पोटेंशियल. द पॉपुलर रीजन्स ऑफ लद्दाख आर लाइक लामा लैंड, लिटिल तिब्बत इसको बोलते हैं, लामा लैंड लद्दाख को बोलते हैं. और लद्दाख में आपने अभी देखा डार्क रिजर्व, ठीक हैनले. द टूरिज्म इट इज ऑल्सो डिक्लेयर्ड एज द साइट फॉर मार्स एक्टिविटीज ऑल्सो, मार्स रिलेटेड जितने भी एक्सपेरिमेंट्स है यहीं पे होंगे. पैंगोंग सो मोरूरी लेक्स यहाँ पे है, ठीक है, विच अट्रैक्ट द टूरिज्म. हाइएस्ट मोटरेबल रोड्स यहाँ पे है, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए बहुत ही अच्छी जगह है, सिल्क रूट का सिग्निफिकेंस है. तो इसके साथ साथ यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं. बट वाई आर द लद्दाखी पीपल डिमांडिंग सिक्स शेड्यूल रिकॉग्निशंस एंड रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ जम्मू, जब से हुआ है जम्मू एंड कश्मीर तब से, वाई इज दिस प्रोटेस्ट बाई दी लद्दाख दिस बॉडी दी ले एपिक्स बॉडी एंड द अदर रीजनल बॉडीज एंड सिविल सोसाइटीज इन लद्दाख. अभी होने वाला ये था कि इसी प्रोटेस्ट को चलते, दैट दे आर प्रोटेस्टिंग एंड दे आर डिमांडिंग फॉर सिक्स शेड्यूल रिकॉग्निशन, इसी प्रोटेस्ट को लेके उनको एक पद यात्रा करनी थी जिसमें एक सिविल सोसाइटी है जिसका नाम है लेह एपिक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस. इन लोगों ने एक डिमांड रखी थी, एक तो इनको स्टेटहुड चाहिए, दूसरा इनको रिकॉग्निशन चाहिए अंडर द सिक्स शेड्यूल. सो व्हाट दे डिमांडेड वॉज कि हम पद यात्रा पे निकलेंगे टूवर्ड्स दिल्ली. ये पद यात्रा 1 अक्टूबर ये सितंबर 1 को होने वाली थी और 2 अक्टूबर को होने वाली थी. 1 सितंबर को ये लोग निकलते लद्दाख से और 2 अक्टूबर को इनको पहुंचना था दिल्ली, ठीक है. बट उस यात्रा से पहले ही, इस अनाउंसमेंट से पहले, 1 सितंबर से पहले ही ये अनाउंसमेंट हो गया दैट 5 नए डिस्ट्रिक्ट बनाए जाएंगे कहाँ पे, लद्दाख में, ठीक है. अंडरस्टैंडिंग ऑल ऑफ दीज थिंग्स वी ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड दैट वट आर द की प्रोविजन्स ऑफ सिक्स शेड्यूल, कि अगर कोई डिस्ट्रिक्ट सिक्स शेड्यूल में आती है, अगर कोई रीजन सिक्स शेड्यूल में आती है तो क्या होता है, क्या फायदे होते हैं उस चीज के. बस ब्रीफ में आपको चीजें बताऊंगा बहुत ही कम टाइम में. आर्टिकल 244 टॉक्स अबाउट दैट द सिक्स शेड्यूल अंडर आर्टिकल 244 इट प्रोवाइड्स फॉर वन थिंग, सबसे की पॉइंट दैट इज द ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स, ठीक है. दीज ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैव लेजिस्लेटिव जुडिशियल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी, अंडरस्टैंड द वर्ड ऑटोनॉमी, ठीक है, दे हैव ऑटोनॉमी. व्हाट डू वी मीन बाय ऑटोनॉमी? ऑटोनॉमी मीन्स दैट दे हैव सम सिग्निफिकेंट पावर्स फॉर देयर ओन रीजन टू कंट्रोल देयर ओन लेजिस्लेटिव रेवेन्यू फाइनेंशियल एंड अदर मैटर्स. द पावर्स आर गिवन टू देम, दे कैन डील विद देयर ओन रीजन, ठीक है, थ्रू दीज पावर्स. लाइक अगर उनको कोई लॉ बनाना है किसी एक कस्टम से रिलेटेड तो वो लॉ खुद ही बना देंगे, और अगर उस रीजन में कोई लॉ लगाना है सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, तो वो लॉ तब पास होगा, तब लगेगा जब EDC का परमिशन होगा, ठीक है. यहां तक तो क्लियर समझ में आ गया. सिक्स शेड्यूल में अभी कौन कौन सा स्टेट आता है हमारा? मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम एंड असम, ठीक है. मेघालय में देर आर 3 रीजन्स, द खासी रीजन, द जयंता रीजन एंड द गारो रीजन. मिजोरम में देर आर 3 रीजन्स, द चकमा रीजन, लाई रीजन एंड मारा रीजन, ठीक है. इन्हीं के नाम पे, इन्हीं ट्राइब्स के नाम पे वहाँ पे एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनी हुई है, लाइक जयंता हिल्स ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, मारा ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, ठीक है. तो मेघालय और मिजोरम मैंने बता दिया. मेघालय में 3 है, वन इज खासी, जयंता एंड गारो. मिजोरम में वी हैव चकमा, लाई एंड मारा. त्रिपुरा में वी हैव त्रिपुरा ट्राइबल एरिया ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, एंड असम में वी हैव 3 सच काउंसिल्स, वन इज दीमा, अनदर इज कार्बी आंगलोंग एंड द लास्ट वन इज बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल. दीज काउंसिल्स आर अंडर द सिक्स शेड्यूल, ठीक है. यहां तक तो हमें समझ में आ गया. दो चीजें यहां पे समझनी है, वन इज ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट एंड अनदर इज डिस्ट्रिक्ट काउंसिल. व्हाट इज ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट एंड व्हाट इज डिस्ट्रिक्ट काउंसिल? ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट
The tribal areas in these four states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram, these four states, यहाँ पे ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट एक बॉडी बनाई जाती है, ठीक है, एक डिस्ट्रिक्ट की. ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट द गवर्नर इज एम्पावर्ड टू ऑर्गेनाइज एंड रीऑर्गेनाइज दीज ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट, व्हाइल एज द डिस्ट्रिक्ट काउंसिल इज द बॉडी जो इस डिस्ट्रिक्ट को आप गवर्न करेगी. ये जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होता है इसमें 30 मेंबर होते हैं. 30 मेंबर में से 4 मेंबर्स को गवर्नर खुद नॉमिनेट करता है और 26 मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी. बस यहां तक समझ में आ गया. पावर्स ऑफ द काउंसिल वी विल डिस्कस इन डिटेल वंस वी डिस्कस सिक्स शेड्यूल, ठीक है. अंडरस्टैंडिंग दीज 3 to 4 एडिटोरियल्स, आई गेस देर आर 5 एडिटोरियल्स, ठीक है, विच आर अबाउट हेल्थ केयर ओनली. आई विल बी डीलिंग विद द ब्रीफ पॉइंट्स विच आर वेरी मच इंपॉर्टेंट टू बी कंसिडर्ड इन दीज 5 एडिटोरियल्स. 5 के 5 एडिटोरियल्स हेल्थ केयर से रिलेटेड है. पहला एडिटोरियल टॉक्स अबाउट द फियर, ठीक है, एंड द विजिलेंस. ये एडिटोरियल क्या बोल रहा है, हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि हम इसको अंडरस्टैंड करें. पूरे एडिटोरियल में से अगर हम चाहें अपने मीन्स में एक पॉइंट लिख सकते हैं बस, उससे ज़्यादा हमारे पास इस एडिटोरियल में कुछ नहीं है जो हम लिख सकते हैं. व्हाट द ऑथर टॉक्स अबाउट, ठीक है, शी सेज कि एक वुमन जिसको बचपन से ही डराया जा रहा हो कि बचपन में भी उसको सेक्सुअल हैरासमेंट फेस करना पड़ता है, फिर डाउरी से रिलेटेड, फिर रेप, फिर डोमेस्टिक वायलेंस, फिर बुढ़ापे में अकेले रहना पड़ रहा है बिकॉज हर लाइफ इज लिटिल लॉन्गर एंड लाइफ एक्सपेक्टेंसी इज लिटिल लॉन्गर दैन द मेल पार्टनर, एंड अंडरस्टैंड द साइकिल, ठीक है. दिस फियर इज ये इंस्टॉल किया जाता है बचपन से ही और ये एंड तक होता है, ठीक है, एक वुमन के बचपन से लेके एंड तक. अब वॉट शी एक्चुअली हाईलाइट्स इज द एनवायरमेंट, कि ऐसा कोई सेफ एनवायरमेंट बनाना चाहिए हमें, उसके लिए काम करना चाहिए हमें उस सेफ एनवायरमेंट के लिए, सो दैट वी अंडरस्टैंड कि हम एक वुमन को कैसे ये फील कराएं कि शी शुड नॉट फियर वंस शी स्टेप्स आउट ऑफ द बाउंड्री ऑफ हर हाउस, ठीक है, वंस शी स्टेप्स अलोन विदाउट एनी पर्सन अकम्पनिंग हर, विदाउट एनी सिक्योरिटी अराउंड हर, हाउ शी इज गोइंग टू ट्रेवल अलोन, ठीक है. सो हाउ वी कैन बिल्ड दीज सेफर एनवायरमेंट्स इज सच अ गुड कम्युनिटीज एंड प्राइवेट ट्रांसपोर्टेशन, बिकॉज एवरीवेयर देर इज नो इम्यूनिटी टू द हैरासमेंट एंड द वायलेंस. दिस इज ऑल वॉट शी टॉक्स अबाउट, द इम्यूनिटी टू द हैरासमेंट एंड वायलेंस. दिस इज द पॉइंट विच वी कैन हाईलाइट इन आर क्वेश्चंस इन आर आंसर्स. बस द इम्यूनिटी टू वायलेंस टू हैरासमेंट टू फेयर इज नॉट अवेलेबल. आप हेल्थ केयर की बात करो, आप क्लासरूम की बात करो, आप किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की बात करो, आप किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात करो, फ्रॉम द बॉटम टिल टॉप द एनवायरमेंट इज सेम, ठीक है. नेक्स्ट एडिटोरियल टॉक्स अबाउट द हेल्थ वर्कर्स, ठीक है, एंड द क्राइम्स अगेंस्ट द हेल्थ वर्कर्स एंड द सेफ्टी ऑफ दीज हेल्थ वर्कर्स, दैट वॉट वी शुड डू. यहाँ पे दो चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है. पहली कि ऑथर यहाँ पे पॉइंट आउट क्या करना चाहते हैं, पॉइंट आउट करना चाहते हैं कि हमारे पास एक प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम क्या है कि हेल्थ केयर वर्कर्स जितने भी है, ठीक है, इनकी सेफ्टी ध्यान में रखनी होगी, क्योंकि लास्ट टाइम 2017 में ऐसा हुआ महाराष्ट्र में, कोविड-19 पैंडेमिक आने के बाद हमने थोड़े बहुत से स्टेप्स लिए थे, बट उस टाइम पे भी हमने देखा बहुत सारा वायलेंस हुआ डॉक्टर्स के अगेंस्ट में. अभी हमने कोलकाता वाला केस देखा. डिस्पाइट दिस थिंग दैट वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट में एक चीज़ है रातियर साथी, ठीक है, जो रात को आपका साथ दे, ऐसा एक प्रोग्राम चलाती है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट, ठीक है, फॉर द सेफ्टी ऑफ वुमेन हु आर वर्किंग इन नाइट शिफ्ट्स. फर्दर व्हाट द एडिटोरियल एक्चुअली टॉक्स अबाउट इज हेल्थ केयर में, हेल्थ केयर में प्रॉब्लम्स कहाँ पे हैं जिसकी वजह से ये सेफ्टी के इश्यूज आ रहे हैं. ही हाईलाइट्स वन पॉइंट दैट इज द करप्शन इन हेल्थ केयर, जिसको हमें याद रखना है कि हेल्थ केयर में करप्शन कितना ज़्यादा है. ही सेज कि हेल्थ केयर में जो करप्शन है वो बहुत ही ज़्यादा डीप रूटेड करप्शन है.
क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी इस चीज को हाईलाइट किया है दैट 455 बिलियन डॉलर्स का करप्शन है एनुअली वर्ल्ड वाइड, किसमें? हेल्थ केयर में. इंडिया में मेडिकल करप्शन बहुत ज्यादा है एंड दिस मेडिकल करप्शन इज मोर कॉन्सेंट्रेटेड इन ऑन प्राइवेट लॉसेस, क्रिमिनल डाइमेंशंस, जहां पे हमारा ध्यान बहुत कम गया है आज तक बींग अ स्टेट. ठीक है. एंड इन सच सिनारियोज व्हाट वी कैन डू, ही सजेस्ट सम ऑफ द स्टेप्स फॉर अस. वन इज कि हमारे पास एक नेशनल टास्क फोर्स होना चाहिए. ठीक है. सेकेंड, ही सजेस्ट एक प्रॉपर रोड मैप होना चाहिए टू प्रिवेंट अरेस्ट दिस मेडिकल करप्शन. ठीक है. पर्टिकुलरली जो मेडिकल करप्शन पब्लिक सेक्टर में हो रहा है. ठीक है. वर्ल्ड बैंक का डेटा दिया हुआ है और हमें ज्यादा उधर इधर जाने की जरूरत नहीं है. दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा विच वी कैन कोट. फर्दर व्हाट वी कैन हाईलाइट इज कि जितना भी स्कैम्स हो रहे हैं, लाइक जो गवर्नमेंट सप्लाईज होती है उनको प्राइवेट में बेचा जा रहा है. ठीक है. देर वेर मल्टीपल मूवीज ऑल्सो, लाइक द अक्षय कुमार ऑल्सो वंस मेड अ मूवी ऑन दिस थिंग. यू कैन गिव द एग्जाम्पल्स ऑफ दैट. ठीक है. देर वॉज अ डेंगी केस 2 ईयर्स बैक इन दिल्ली मैक्स हॉस्पिटल एंड द पेशेंट वॉज चार्ज्ड आई गेस अ बिल ऑफ मोर देन 12 लैक्स. ठीक है. पीपल वेर चार्ज मोर देन क्रोर्स ऑफ रुपीज इन सम प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस वाइल दे वेर अंडर द ट्रीटमेंट ऑफ COVID-19. ठीक है. तो अंडरस्टैंड इट दैट देर इज अ माफिया विच इज वर्किंग बिहाइंड इट. वी डू नॉट नीड टू गो इन डिटेल इन टू दैट. वी आर नॉट इन्वेस्टिगेटर्स. वी नीड वन डेटा दैट इज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन. वी नीड वन प्रॉब्लम दैट इज करप्शन इन हेल्थ केयर. वी नीड वन सोल्यूशन फॉर दैट दैट इज फर्स्ट नेशनल लेवल टास्क फोर्स, सेकेंड रोड मैप टू इरेडिकेट दिस प्रोटेक्शन दिस करप्शन. लास्टली वॉट ही रिक्वायर्स इज वॉट ही सेज दैट वी नीड टू वर्क ऑन थ्री थिंग्स. वन इज पब्लिक हेल्थ, सेकेंड इज मेडिकल एंड लीगल आस्पेक्ट्स, एंड थर्ड इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव कम्युनिटी ऑफ ब्यूरोक्रैट्स हु विल बी डेडिकेटेड एंड रेस्पॉन्सिबल फॉर इरेडिकेशन ऑफ दिस मेडिकल करप्शन. लास्टली ही हाईलाइट द रोल ऑफ विसल ब्लोअर्स. हु आर विसल ब्लोअर्स? विसल ब्लोअर्स आर दोज पीपल जो एक इंस्टीट्यूशन के अंदर होते हैं, वो नॉर्मली काम कर रहे होते हैं जैसे एक नॉर्मल एम्प्लॉय काम कर रहा है, बट वेन एवर दे फाइंड सम इलीगल इशूज, ठीक है, जैसे करप्शन उनको दिख गया कि कोई ऑफिसर उस ऑर्गेनाइजेशन में करप्शन लेता ले रहा है, तो वो उस ऑफिसर के अगेंस्ट में कंप्लेंट करेंगे. ब्राजील इज वन सच एग्जाम्पल जहां पे बहुत ही ब्लेटेंट पॉलिटिकल करप्शन हुआ मेडिसिन में और वहां पे प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी. तो इंडिया में वैसी प्रॉब्लम्स ना आए, दैट इज व्हाट द एडिटोरियल हाईलाइट्स. नेक्स्ट एडिटोरियल टॉक्स अबाउट वायलेंस. इन दिस एडिटोरियल द ऑथर्स लाइक उमा गुप्ता, अनुष्का अरोरा, सृष्टि एंड सिद्धेश जैदी, व्हाट दे हाईलाइट इज कि जो ये वायलेंस है ना अगेंस्ट वुमेन, अगेंस्ट जेंडर, दिस बेसिकली स्टार्ट्स फ्रॉम बचपन टिल दी एंड. एंड ये वायलेंस बस हेल्थ केयर में नहीं है, ये वायलेंस हर जगह है. नाउ व्हाट दे टॉक इज कि वायलेंस जो अब हेल्थ केयर में है उसमें प्रॉब्लम्स क्या है. दे से ये जो वायलेंस हेल्थ केयर में है, ये एक्चुअल में ओपिनियन पेज पे आया है ये एडिटोरियल, ये जो वायलेंस हेल्थ केयर में है ये सबके साथ है हेल्थ केयर में, चाहे आप पेशेंट हो, आप डॉक्टर हो, आप कोई लैब टेक्नीशियन हो, ठीक है, आप कोई अटेंडेंट हो, या आप कोई नर्स हो, हर एक के साथ ये वायलेंस होता है. दे हाईलाइट दी रिपोर्ट्स फ्रॉम इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ विच सेज दैट वी शुड प्रोवाइड यूनिवर्सल लीगल फ्रेमवर्क फॉर राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस इन कंट्रीज एट इंटरनेशनल लेवल विच आर इन्वॉल्व इन आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स. दे ऑल्सो हाईलाइट द असर रिपोर्ट, द ऑनलाइन पिटिशंस विच डिमांडेड द केसेस अगेंस्ट द वायलेंस इन हेल्थ केयर सेक्टर. ठीक है. दे ऑल्सो हाईलाइट दैट हाउ आशा वर्कर्स हैव बीन फेसिंग दिस वायलेंस सिंस द COVID-19. ठीक है. दे ऑल्सो हाईलाइट दैट हाउ एल्डरली पीपल, लोअर कास्ट पीपल, पुअर पीपल आर फेसिंग वायलेंस फ्रॉम
the staff, from the lab technicians, from anywhere and anyone who is associated to the healthcare sector. Okay. What they request is, and what this editorial suggests is, that this violence should be ended at all. Okay. And there should be patient safety, which should take utmost importance and should be at the core as a responsibility of a medical institution. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? ये यहाँ पे एक केस स्टडी भी दे रहे हैं ताइवान की, जहाँ पे एक लेजिस्लेशन इनैक्ट किया गया था टू प्रोटेक्ट ऑल द हेल्थ केयर वर्कर्स एंड द राइट्स ऑफ पेशेंट्स. ये जो ताइवान वाला केस स्टडी है, दिस इज व्हाट वी कैन हाईलाइट इन अवर एसे अबाउट हेल्थ केयर, दिस इज व्हाट वी कैन हाईलाइट इन अवर आंसर्स अबाउट हेल्थ केयर. डन. Next important thing is the investigation on such issues like the rape in Arjikar Medical College. What the editorial highlights is ki yahan pe sabse important cheez char hai criminal jurisprudence mein. Editorial says there are four things which are involved in criminal jurisprudence. Pehla hai police, dusra hai prosecution, teesre hai courts aur chautha hai prison. ठीक है, पुलिस सबसे पहले एफआईआर लिखेगी, फिर इन्वेस्टिगेट करेगी, ठीक है, फिर प्रोसिक्यूट करेगी, प्रोसिक्यूशन इज द वकील का काम, एंड कोर्ट्स आएंगे जो जजमेंट देंगे, एंड देन प्रिजन में उसको रिफॉर्म करना ज़रूरी है उस बंदे को जिसको जो कन्विक्ट हो गया है, जिसको जेल में डाल दिया. अब वो जेल एक्चुअल में रिफॉर्मेटिव मेजर है, रिहेबिलिटेटिव मेजर है. अब वो बंदा जेल से छूटने के बाद दोबारा क्राइम नहीं करना चाहिए लॉजिकली, है ना? दैट इज द होल प्रोसेस ऑफ दिस क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस एंड क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, है ना? बट द एडिटोरियल हाईलाइट्स फोर प्रॉब्लम्स. वन इज विद द पुलिस. इट सेज सबसे पहली चीज, पुलिस तो एफआईआर ही नहीं लिख रही है, बहुत डिले कर देती है एफआईआर लिखने में. ऐसा ही हुआ था कोलकाता के केस में भी, और ऐसा ही हुआ था अभी जो दूसरा केस हुआ था यहाँ पे, डो नॉट रिमेंबर द नेम, ठीक है, बट एक और केस आया था हमारे पास कोलकाता के बाद, ठीक है, दो केसेस ऐसे आए थे जो बिल्कुल साथ साथ में आए थे, ठीक है, वन इज द कोलकाता केस, अनदर इज वन मोर केस, ठीक है. फर्स्ट थिंग द कॉमन थिंग इन द बदलापुर केस, इन बोथ द थिंग्स इज दैट पुलिस वाज नॉट रजिस्टरिंग एफआईआर टाइमली. नेक्स्ट इज द कोर्ट्स, दैट देयर सबसे पहले केस कोलकाता वाला हाईकोर्ट के पास चला गया, हाईकोर्ट ने बोला नहीं प्रॉब्लम हो रही है, सीबीआई को ट्रांसफर करो केस, स्टेट पुलिस काम नहीं कर रही है. सीबीआई को ट्रांसफर हो रहा था केस, सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो कॉग्निजेंस के अंदर खुद ही केस अपने पास ले लिया, दैट वी शुड डू द प्रॉपर जस्टिस ऑफ दिस केस, है ना? तो अंडरस्टैंड दैट देर आर फोर थिंग्स एंड देर आर फोर प्रॉब्लम्स विद दिस, ठीक है. वन इज द कोर्ट्स, बिकॉज द कन्विक्शन रेट is very less, around 27% to 28% only in case of such rape incidents from 2018 to 2022. अब आप सोचो, ठीक है, more than 30,000 rapes are recorded and more than 30,000 rapes are annually reported, ठीक है, have been committed annually, more than 30,000 rapes, और उसमें से बस 8 या 9 हज़ार ऐसे लोग होते हैं जिनको सज़ा होती है, ठीक है. एंड वन ऑफ सच रिफॉर्म्स टू अंडरस्टैंड दैट हाउ टू इंक्रीज दिस कन्विक्शन रेट इज भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता का एक प्रोविजन, जिसमें बोला गया दैट इट्स मैंडेटरी टू वीडियो टेप द फॉरेंसिक एग्जामिनेशन. क्योंकि जितने भी यहाँ पे सबूत होते हैं, एविडेंसेस होते हैं, उनको डिस्ट्रॉय किया जाता था, उनको टैम्पर किया जाता था, ठीक है, क्योंकि जो प्रोसिक्यूशन का प्रोसेस है, ठीक है, एक वकील का जो प्रोसेस है, उसका काम ही है क्लाइंट को बचाना, दैट इज वन मोर इशू. तो दीज आर फोर इशूज एंड फोर कॉम्पोनेंट्स ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो ये एडिटोरियल हाईलाइट कर रहा है. और प्रॉब्लम्स क्या क्या है? पहली चीज, एफआईआर डिले किया जाता है. दूसरी चीज, केसेस ट्रांसफर होते हैं एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट, और कोर्ट का जस्टिस सिस्टम भी बहुत धीरे चलता है. एंड दिस एडिटोरियल ऑल्सो हाईलाइट दैट the little seems to have changed even after the court's recognition and suo motu cognizance, theek hai, court jitne bhi
अब अगर आपको याद हो विशाखा गाइडलाइंस के बाद से लेके आज तक स्टिल देर आर प्रॉब्लम्स, लाइक देर हैव बीन रेप इंसिडेंट दैट एवरी 15 मिनट्स में एक रेप होता है इन द कंट्री सिंस 2018. देर आर मोर देन 31,000 रेप्स विच वेर रिपोर्टेड इन 2022 ओनली, ठीक है, एज पर एनसीआरबी डेटा. एंड देर वेर अराउंड 25,000 रिकॉर्डेड रेप्स अ ईयर अक्रॉस इंडिया, ठीक है. तो दैट इज द प्रॉब्लम, द बिगर प्रॉब्लम. सेकेंड बिगर प्रॉब्लम इज दैट इवन आफ्टर सच नंबर ऑफ केसेस एंड सच नंबर ऑफ रिपोर्टिंग, ठीक है, देर इज अ डिले इन एफ आई आर रजिस्ट्रेशन विच वॉज हाईलाइटेड इन कोलकाता केस एंड बदलापुर केस बोथ. और कन्विक्शन रेट कम है, कन्विक्शन रेट इसलिए कम है क्योंकि प्रोसिक्यूशन में टाइम लगता है और ये सब चीज़ें हो रही है. लास्टली द लास्ट बट नॉट द लीस्ट इशू इज जो मैंने यहाँ पे एक ये वीडियो टेप का बताया दैट भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता इज वर्किंग ऑन दैट, ठीक है. ओके, तो यहाँ तक हमने देखा दैट व्हाट आर द इश्यूज इन हेल्थ केयर. तीन एडिटोरियल्स में हमने हेल्थ केयर के इश्यूज देखे. चौथा एडिटोरियल वॉज अबाउट क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस एंड क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम एंड द प्रॉब्लम्स ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम. लास्टली वी विल जस्ट सी अ टेक रिलेटेड एडिटोरियल, ठीक है. ये एडिटोरियल क्या बोल रहा है यहाँ पे, ये एक्सप्लेन सेक्शन में है. कोई इसमें तूफान नहीं बोला गया है. वन इज थर्मोमीटर क्या होता है, स्टेथोस्कोप क्या होता है, स्फिग्मोमैनोमीटर क्या होता है, तीन ही चीज़ें हैं. और वेहिंग स्केल कैसे काम करती है. थर्मोमीटर टेम्परेचर के बेसिस पे काम करता है. कैसे टेम्परेचर मेजर करता है ये कैपिलरी एक्शन यहाँ पे यूज होती है मरकरी की, ठीक है. मरकरी जो ही हीट होता है मोर देन व्हाट दी ये लिक्विड होता है एट दी रूम टेम्परेचर, एंड मरकरी जो ही हीट अप होता है तो ये एक ग्लास ट्यूब में रखा गया होता है और ग्लास ट्यूब पे कुछ रीडिंग्स होती है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 90, 80 तक, ठीक है, 100, 104, 120 तक यहाँ पे रीडिंग्स होती है. एंड दिस मरकरी का जो ड्रॉप है जितना हीट अप होता जाएगा उतना ही आगे आगे बढ़ता जाएगा. अर्लियर वी यूज टू हैव दीज एनालॉग काइंड ऑफ दीज थर्मोमीटर्स एंड नाउ वॉट वी हैव इज डिजिटल थर्मोमीटर्स, ठीक है. ये जो स्केल होती है यहाँ पे बनी हुई, दिस चेंजेस एंड द मरकरी एक्सपैंड्स 1 यूनिट फॉर एवरी 1 डिग्री सेल्सियस चेंज इन टेम्परेचर, ठीक है. डन, यहाँ तक समझ में आ गया. और इनका जो ज़्यादा रोल था थर्मोमीटर्स का वो कोविड-19 में हमने देखा. और कोविड-19 में हमने एक और डिवाइस देखी जिसका नाम था दिस थर्मल गन्स, जो रेडिएशन के बेसिस पे काम करता है. दैट हाउ मच रेडिएंट एंड हाउ मच दिस यू कैन से दिस रेडिएशन इज कमिंग आउट ऑफ अ बॉडी ऑफ अ पर्सन, इट रीड्स आउट दैट रेडिएशन फार अवे विदाउट कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्टलेस यहाँ पे रीडिंग होती है और वो आपको टेम्परेचर बता देता है एक ह्यूमन बॉडी का, ठीक है. लास्टली देर आर थर्मिस्टर्स. थर्मिस्टर्स आर सेमी कंडक्टर्स, ठीक है, विच आर यूज टू अंडरस्टैंड द चेंज इन टेम्परेचर. दे आर वेरी सेंसिटिव टेम्परेचर एंड दे गिव द क्लिनिक्स एंड हॉस्पिटल्स अ गुड असिस्टेंस इन रिकॉर्डिंग द टेम्परेचर, ठीक है, क्लियर यहाँ तक. नेक्स्ट इज स्टेथोस्कोप. हाउ इट वर्क्स इज ये एक ईयरपीस की तरह काम करता है. अगर आपके पास ईयरफोन होगा और आपने स्टेथोस्कोप देखा भी होगा, काम कैसे करता है, साउंड के जो जो साउंड आ रही होती है उसको थोड़ा मैग्निफाई करता है, ठीक है. जो एक हार्ट बीट आती है एक पेशेंट की उसको थोड़ा सा मैग्निफाई करता है ताकि डॉक्टर इजीली सुन पाए और समझ पाए दैट हाउ मच इज दी रेशियो एंड हाउ मच इज दी फ्रिक्वेंसी ऑफ दोज पल्सेस, उसकी बेसिस पे वो डायग्नोस कर ले. बट यहाँ पे एक और चीज़ है जो हमें समझनी है दैट दीज आर अकोस्टिक स्टेथोस्कोप्स. ये आपको हेल्प नहीं करते हैं जो सबसे धीमी से धीमी आवाज़ होती है वो डिटेक्ट करने में, बट देर आर सम डिजिटल डिवाइसेस जहाँ पे आप ये वाली चीज़ें रिकॉर्ड कर सकते हो, ठीक है. सबसे जो धीमी से धीमी आवाज़ें होती है इंसान के शरीर के अंदर उनको भी रिकॉर्ड किया जा सकता है डिजिटल स्टेथोस्कोप्स की वजह से, उनकी मदद से. एंड देन द डेटा कैन बी ट्रांसफर्ड इजिली टू अ स्मार्टफोन. लास्टली देर इज वेहिंग स्केल. वेहिंग स्केल हमने पहले देखी थी कि स्प्रिंग की मदद से आप कोई भी चीज़ उस पर लटका देते तो वो स्प्रिंग एक्सपैंड होता था,
एंड उसी के अराउंड एक जो वो हैंड होता था, दी वन इज द विंग्स स्केल, ठीक है, जो जिसमें एक हैंड होता था, ये हैंड ऐसे मूव करेगा जितना आप इसके नीचे का जो स्प्रिंग है उसको पुल करते जाओगे, ठीक है, उतना ये मूव करता जाएगा और उतना आपको समझ में आ जाएगा कितना वेट है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज द डिजिटल वंस, ठीक है, दे वर्क ऑन द सेम फॉर्मूला ऑफ स्प्रिंग ओनली, बट देर इज अ स्ट्रेन गॉज विच इज अ कंडक्टर, जिसकी रेजिस्टेंस में जितना चेंज आता है ऑन इट्स लेंथ, जितना रेजिस्टेंस में चेंज आएगा उतना ही लेंथ में, जितना लेंथ में चेंज आएगा उतना रेजिस्टेंस बढ़ती चली जाएगी, एंड वंस द स्प्रिंग डीफॉर्म्स दैट प्रोड्यूसेस द इलेक्ट्रिक और द इलेक्ट्रॉनिक वेइंग स्केल जो होती है वो इस फोर्स को कन्वर्ट कर देती है, एंड देन द रीडिंग कम्स आउट ऑन द इलेक्ट्रॉनिक द मॉनिटर, ठीक है, जो आप आजकल देख रहे होंगे हर जगह, ठीक है। लास्टली देर इज स्पिग्मोमैनोमीटर, स्पिग्मोमैनोमीटर आपका ब्लड प्रेशर नापने में काम आता है, मेजर करने में काम आता है। आप अगर कभी किसी डॉक्टर के पास गए होगे और उसको बोला होगा कि हमें, मुझे या थोड़े से चक्कर आ रहे हैं, या किसी पेशेंट को, आपके दोस्त को थोड़े बहुत चक्कर आ रहे हैं, डिजीनेस फील हो रही है, तो वो उसका सबसे पहले बीपी चेक करता है, ठीक है, कि बीपी कम तो नहीं है, बीपी ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। और बीपी कैसे चेक करते हैं, आपकी बाजू पे आर्म पे एक कफ बांधा जाएगा और उसमें हवा भरी जाएगी, एक स्टेथोस्कोप की हेल्प से वो डॉक्टर आपकी पल्स रेट सुनेगा, वो आर्टरी को पहले ब्लॉक करेगा उस कफ की मदद से, वो ये देखेगा कि किस पल्स रेट पे कितने, जो मैमोमीटर होगा, मैनोमीटर होगा, उसमें जो मरकरी है वो कितना ऊपर जा रहा है और कितना नीचे आ रहा है, सिस्टोलिक प्रेशर कितना है, ठीक है, मैमोमीटर जो है उसकी रीडिंग्स होती है सिस्टोलिक प्रेशर से लेके डायसिस्टोलिक प्रेशर तक, ठीक है, डायस्टोलिक प्रेशर तक, सिस्टोलिक प्रेशर से डायस्टोलिक प्रेशर तक, लाइक कि वो जो आपकी पल्स रेट है वो कहाँ पे बंद हो गई या कहाँ पे सबसे धीमी हो गई और कहाँ पे सबसे ज़्यादा हो गई, वो जब आपका वो एयर रिलीज करता है तो वहीं पे उस डॉक्टर को समझ आता है। आपको डॉक्टर नहीं बनना है, आपको वो स्टेथोस्कोप या स्फिग्मोमैनोमीटर यूज़ नहीं करना है, बट यू नीड टू अंडरस्टैंड द टेक बिहाइंड इट, बिकॉज अगर आपको वो समझ नहीं आएगा ना तो आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वो इसी के अराउंड होते हैं, दैट हाउ इज दिस एक्चुअली वर्किंग। बिकॉज लास्ट टाइम आई रिमेम्बर 2020 या 21 में यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछा दैट प्रेशर कुकर के अंदर जो खाना होता है वो पकता है, ठीक है, यू कुक दैट फूड, व्हाट आर द फैक्टर्स विच इम्पैक्ट द कुकिंग ऑफ द फूड इन अ प्रेशर कुकर, इज इट द हीट, इज इट द इंटेंसिटी ऑफ द हीट ऑफ द बर्नर जिसके आप ऊपर इसने आपने इसको रखा है, इज इट द कैपेसिटी ऑफ द प्रेशर कुकर वो कितना बड़ा है, इज इट द थिकनेस ऑफ द प्रेशर कुकर, ठीक है। तो दीज वेर सम ऑफ द स्टेटमेंट्स जो पूछे गए थे। सिमिलरली वेइंग स्केल, स्पिग्मोमैनोमीटर, स्टेथोस्कोप, थर्मोमीटर कैसे काम करते हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है, वो समझना ज़रूरी है, ठीक है। सो इट वॉज निकोलाई कोर्तोफ्स्को जिसने डिस्कवर किया था सबसे पहले दो चीज़ें, एक दिस डायस्टोलिक प्रेशर एंड द वूशिंग साउंड, ठीक है, जिसको कोर्तोफ साउंड भी बोला जाता है, दिस साउंड विच कम्स आउट व्हेन वी स्टार्ट दिस ब्लड प्रेशर, जो नापते हैं ब्लड प्रेशर वहाँ पे वो साउंड आती है और उस साउंड को सुनना, उसको सुनने के लिए ही स्टेथोस्कोप का यूज़ किया जाता है, एंड वंस दैट साउंड कम्स टू द डॉक्टर्स ईयर्स एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम ही हैज़ टू रिकॉर्ड द रीडिंग ऑन द मैमोमीटर। अगर आपने कभी गए होगे ये ऐसे समझ में नहीं आएगा जब तक आप जाओगे नहीं, या आप एक यूट्यूब पे वीडियो देख लो साथ में ही कि एक स्फिग्मोमैनोमीटर काम कैसे करता है, ताकि आपको समझ में आ जाए कि एक डॉक्टर जब वो एयर पंप कर रहा होता है तो आपके जो वेन्स है, ठीक है, पर्टिकुलरली द ब्रैकियल आर्टरी, वहाँ से ब्लड फ्लो रुक जाता है और इतना कम हो जाता है वो ब्लड फ्लो कि वो बहुत ही धीमे हो जाता है, एंड देन इट्स रिलीज्ड बैक, पूरा नहीं रोका जाता है, पहले उसको बहुत ही कम किया जाता है, देन उसको पूरा छोड़ दिया जाता है, ठीक है।
तो बिटवीन दोज टू थिंग्स, ठीक है, बिटवीन दोज टू पॉइंट्स इज द सिस्टोलिक प्रेशर एंड डायस्टोलिक प्रेशर, जिसको नापा जाता है डॉक्टर के द्वारा, ठीक है. लास्टली देर आर डेफिनेशंस विच द एजुकेशन मिनिस्ट्री हैज़ कम आउट विथ. वन इज द डेफिनेशन ऑफ लिटरेसी एंड अनदर इज द डेफिनेशन ऑफ फुल लिटरेसी इन ऑर्डर टू पुश फॉर अडल्ट लिटरेसी, ठीक है. अभी इसकी थोड़ा नेट्स एंड ग्रेट्स को समझना ज़रूरी है. एजुकेशन मिनिस्ट्री ने अभी रिसेंटली एक प्लान लॉन्च किया है, ठीक है, 2022 में, जिसका नाम था न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम, ठीक है. ये 2022 से 2027 तक चलेगा. अब इसके अंदर करना क्या है, हमें लिटरेसी बढ़ानी है, ठीक है. तो लिटरेसी बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है, क्या हमें एजुकेशन सेक्टर में एनरोलमेंट ज़्यादा बढ़ाना है, क्या हमें बच्चों को ज़्यादा ज़्यादा एनरोल करना है अपने इंस्टीट्यूशंस में? नहीं, वैसा नहीं है. अंडरस्टैंड इट व्हाट इट इज़ डूइंग. सबसे पहली चीज़ हमें देखना है कि चाहे कोई भी इंसान हो, इफ़ ही इज़ एबल टू रीड, राइट, कॉम्प्यूट, कॉम्प्रहेंड एंड आइडेंटिफाई एंड अंडरस्टैंड एंड इंटरप्रेट एंड देन क्रिएट अलॉन्ग क्रिटिकल लाइफ स्किल्स सच एज डिजिटल फाइनेंशियल लिटरेसी, अगर ये सारे स्किल्स एक इंसान के पास है, देन ही विल बी कॉल्ड एज अ लिटरेट पर्सन, ठीक है. अगर उसको ये सब चीज़ें आती है, देन ही इज़ अ लिटरेट पर्सन. अंडरस्टैंड, यहाँ पे आपको हर एक कीवर्ड याद रखना है, क्योंकि इससे पहले जो हम लिटरेसी यूज़ कर रहे थे, लिटरेसी का डेफिनेशन यूज़ कर रहे थे, दैट वाज ओनली अबाउट रीड एंड राइट, ठीक है, और उसके हिसाब से लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा थी. अभी समझना ये है, अभी लिटरेसी रेट की डेफिनेशन ही चेंज हो गई है, ठीक है. फुल लिटरेसी किसको बोला जाएगा, कि अगर किसी एरिया में, फॉर एग्जांपल एक डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे 95% लोग जो है वो लिटरेट हैं ऑलरेडी अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन, उनके पास ये सारे स्किल्स है, दे कैन रीड, दे कैन राइट, दे कैन कॉम्प्यूट, दे कैन कॉम्प्रहेंड, ठीक है, ये सारे स्किल्स है, अंडरस्टैंडिंग, आइडेंटिफाइंग, इंटरप्रेटिंग, क्रिएटिंग क्रिटिकल लाइफ स्किल्स, हैविंग डिजिटल एंड फाइनेंशियल लिटरेसी, ऑल ऑफ दीज स्किल्स आर देयर विद 95% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ अ डिस्ट्रिक्ट, देन दैट डिस्ट्रिक्ट विल बी डिक्लेयर्ड एज 100% लिटरेसी. एक्चुअल में 95% होगा, बट उसको डिक्लेयर किया जाएगा दैट इट हैज़ अचीव्ड फुल लिटरेसी, बिकॉज इट विल बी कंसिडर्ड इक्विवेलेंट टू 100%. समझ में आ गया, ये एक स्टेट यूनियन टेरिटरी के लेवल पे लागू होगा. अब समझ कैसे आएगा कि एक स्टेट में या एक एरिया में या एक रीजन में लोग लिटरेट हो गए हैं, तो उसके लिए एक टेस्ट होगा, ठीक है, लिटरेसी चेक करने के लिए एक टेस्ट होगा. कौन सा टेस्ट होगा, जिसका नाम है FLNAT, दैट इज फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमरेसी असेसमेंट टेस्ट. ये टेस्ट जो जो इंसान पास करेगा उसको लिटरेट कंसिडर किया जाएगा, ठीक है. अगर आपको भी देना है तो आप भी दे सकते हो ऑनलाइन ये टेस्ट. नेक्स्ट इज लिटरेसी चैलेंज. इन 2011 सेंसस इंडिया फेस्ड सिग्निफिकेंट लिटरेसी चैलेंज, ठीक है, क्योंकि इस टाइम पे देर वेर अराउंड 25 करोड़ नॉन लिटरेट इंडिविजुअल्स इन द एज ऑफ 15 ईयर्स एंड अबव, जिसमें हमारे पास अराउंड 9 करोड़ मेल्स थे एंड 6 करोड़ फीमेल्स, ठीक है. और उसके बाद हमने प्रोग्राम्स लेके आ गए, जैसे साक्षर भारत प्रोग्राम, जिसने 7.64 करोड़ इंडिविजुअल्स को आइडेंटिफाई किया कि ये लोग लिटरेट हैं, ठीक है, एंड इट एस्टिमेटेड अराउंड 18 करोड़ अडल्ट्स इन इंडिया हु रिमेंड नॉन लिटरेट, ठीक है, जो इलिटरेट थे, इलिटरेट नहीं थे बट लिटरेट नहीं थे. वन इज इलिटरेट, इलिटरेट इज जो कभी भी स्कूल नहीं गया है, जिसने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है, जिसको कुछ भी नहीं आता है. नॉन लिटरेट इज जिसके पास स्किल्स नहीं है, ठीक है, इलिटरेट इज जिसने फॉर्मल एजुकेशन ली ही नहीं है, ठीक है, अंडरस्टैंड. तो ये FLNAT एक टेस्ट होगा, जो जो देगा वो लिटरेट की कंसिडर किया जाएगा. बस एक डेटा है जो हमें याद रखना है, 2024-25 के बजट में 160 करोड़ का एलोकेशन हुआ है किसको, NILP को, प्रोग्राम को. बस इतना याद रखना है, NILP क्या है, 2022 से 2027 तक का ये प्रोग्राम है. ये काम क्या करेगा, इट विल ऑन बोर्ड 1 करोड़ लर्नर्स एज्ड अबव 15 ईयर्स.
1-15 करोड़ लर्नर्स ऐसे होंगे जो इस प्लेटफॉर्म पे ये FLNAT टेस्ट में अपियर होंगे और उसके बाद क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। एंड वंस दीज 15 करोड़ लर्नर्स आर देयर, देन दे विल सी दैट वॉट टू डू विद दिस डेटा। डन, यहाँ तक क्लियर है। लास्टली, देर आर इशूज़ इन मिज़ोरम एंड नॉर्थ ईस्ट में, तो इशूज़ हो ही रहे हैं। मणिपुर में बहुत टाइम से चल रहा है क्राइसिस, बट अंडरस्टैंड वॉट इज इन द न्यूज़ टूडे। न्यूज़ में ऐसा एक लेटर आया है, जो लेटर सोशल मीडिया और बेसिकली मिज़ोरम के चीफ मिनिस्टर को दिया गया था। ये कहाँ से आया नहीं पता। लेटर लिखने वाला कौन है? खूमी नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी। खूमी नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी कौन है? ये खूमी नेशनल आर्मी ट्रेनिंग सेंटर एस्टैब्लिश करना चाहती है मिज़ोरम में, ठीक है। मिज़ोरम में कहाँ करना चाहती है एस्टैब्लिश? बॉर्डर एरिया में। मिज़ोरम अगर आप देखो तो बॉर्डर बॉर्डर शेयर करता है म्यांमार के साथ भी और बांग्लादेश के साथ भी, ठीक है। यहाँ पे एक रीजन है लुआंग त्लाई, ठीक है। लुआंग त्लाई एक रीजन है मिज़ोरम में। इस रीजन में देर आर ट्राइबल कम्युनिटीज लाइक खूमीज, कुकी चिन्स एंड जू एथनिक ग्रुप्स। ये लोग करना क्या चाहते हैं? दे वॉन्ट एंड एथनिक फ्रेटर्निटी, ठीक है। एथनिक बेसिस पे एक दूसरे के साथ एक सॉलिडेरिटी के अंदर प्रोटेक्ट करना चाहते हैं अपने मदरलैंड को। और इनका मदरलैंड क्या है? ये पूरा एरिया जिस एरिया में ये रह रहे हैं, ये मिज़ोरम वाला एरिया या म्यांमार वाला एरिया, कुछ बांग्लादेश में है, कुछ मिज़ोरम में है, कुछ म्यांमार में है, ठीक है। नाउ व्हाट इज़ द इशू? इशू है सिक्योरिटी इशू, क्योंकि यहाँ पे कुछ रेबल ग्रुप्स हैं जो म्यांमार से भी है, बांग्लादेश से भी है, और कुछ रेबल्स मिज़ोरम के भी है जो इन्फ्लुएंस हो चुके हैं इंसर्जेंसी की वजह से। अब प्रॉब्लम्स क्या है? ये रेबल ग्रुप्स यहाँ पे एक आर्मी सेंटर एस्टैब्लिश करना चाहते हैं। एक ऐसी लेटर आई है किसको? मिज़ोरम के चीफ मिनिस्टर को, क्या हमें यहाँ पे एक ट्रेनिंग सेंटर एस्टैब्लिश करना है, ठीक है। बट दैट इज समथिंग विच विल हैम्पर द इंडियाज रिलेशंस विद बांग्लादेश एंड म्यांमार, ठीक है। बिकॉज वाई आर दे परस्यूइंग कि हमें यहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर बनाना है? क्यों ऐसा बोल रहे हैं कि हमें करना है? क्योंकि लॉन्ग लॉन्ग तलाई रीजन में ऐसा देखा जा रहा है कि बांग्लादेश की आर्म्ड फोर्सेज और नेशनलिस्ट ग्रुप्स और बाकी सारी जो ऑर्गेनाइजेशंस है वो कहीं पे मिजो पीपल को टैकल कर, मतलब टॉर्चर कर रहे हैं, कहीं पे हिंदूज को टॉर्चर कर रहे हैं, कहीं पे एथनिक कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, कहीं पे रिलीजन कम्युनल कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। ना व्हाट दे वांट इज, दे वांट टू व्हाट दे वांट टू प्रोटेक्ट देयर मदरलैंड, दैट इज द इंडियन मदरलैंड मिजोराम। लुआंग त्लाई जो उनका कोर रीजन है उसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है। दैट इज द होल न्यूज अबाउट इट। बट दिस इज समथिंग विच मे यू कैन से डिस्टर्ब दी सिक्योरिटी एजेंसीज ऑफ द रीजन। लेट्स सी वॉट एल्स कैन बी डन, बट वॉट वी नीड टू रिमेंबर फ्रॉम दिस इज द खूमी ग्रुप। खूमी ग्रुप कहाँ पे है? मिजोरम के अंदर है। कुछ ऐसे रीजन्स जैसे लुंगलाई एंड मामित, ये कुछ बॉर्डर रीजन्स है जो कहाँ पे लोकेटेड है? मिजोरम में। कुछ और एरियाज जैसे खूमी, कुकी चिन एंड जू एथनिक ग्रुप्स, ये भी कहाँ लोकेटेड है? बांग्लादेश, इसमें मिजोरम में। चकमाज भी यहाँ पे पाए जाते हैं और बांग्लादेश के एरिया के अराउंड भी चकमाज पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये जो जितने भी यहाँ पे ट्राइबल पीपल है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जो हमें याद रखने हैं बस। लास्टली, देर इज दिस एडिटोरियल अबाउट यूनिफाइड लैंडिंग इंटरफेस। ये अभी पायलट स्टेज में ही है, अभी तक फुल फ्लेज लेवल पे ये नेशनल लेवल पे नहीं स्टार्ट हुआ है। व्हाट इज दिस यूनिफाइड लैंडिंग इंटरफेस? जैसे हम यूपीआई के थ्रू, ठीक है, काम करते हैं। यूपीआई में क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल, ए है, बी है, सी है और डी है। डी का अकाउंट है ICICI बैंक में, एस का अकाउंट है HDFC बैंक में, सी का अकाउंट है SBI बैंक में और ए का अकाउंट है एक्सिस बैंक में, ठीक है। सब अकाउंट्स को यूपीआई के थ्रू लिंक किया गया है, ठीक है। अब अगर एक्सिस बैंक से पैसा जाना है ICICI बैंक में तो विद इन नो टाइम चला जाएगा, डायरेक्ट रियल टाइम बेसिस पे चला जाएगा, ठीक है। और ये जो ट्रांजेक्शन होती है ये सारी यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के थ्रू जाती है। सिमिलरली, अगर किसी इंसान को लोन देना है, ठीक है, एक सी बंदा है, इसको लोन लेना है SBI से, है ना,
तो एसबीआई को पहले पता करना है ना कि आईसीआईसीआई बैंक में कहीं सी का लोन तो नहीं चल रहा, एचडीएफसी के पास तो लोन नहीं चल रहा, एक्सिस बैंक के पास तो लोन नहीं चल रहा। अच्छा, एक्सिस बैंक के पास जो लोन चल रहा है क्या वो काम कर रहा है ठीक से या नहीं कर रहा? कहीं पे वो लोन तो एनपीए नहीं हो गया और वहां पे एनपीए होने की वजह से मेरे पास आ गया, मेरे से लोन ले लिया, मेरे से पैसे ले लिए, फिर इधर चुका दिया एनपीए के पास, ठीक है, यहाँ से पैसे लेके एक्सिस बैंक को दे दिए, एक्सिस बैंक से पैसे लेके एचडीएफसी बैंक को दे दिए, ये बंदा जो है डिफॉल्टर है हर बैंक का। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए क्या करेंगे, यूनिफाइड लैंडिंग इंटरफेस लेके आएंगे ताकि रियल टाइम बेसिस पे सीमलेस कंसेंट हो और डिजिटल इंफॉर्मेशन का फ्लो इजीली हो जाए। एंड इवन जो लैंड रिकॉर्ड्स होते हैं, कोलेटरल लैंड रिकॉर्ड्स होते हैं, उनको भी थोड़ा बहुत स्ट्रीमलाइन किया जाए और उनमें भी स्ट्रीमलाइनिंग की जाए इस लिहाज से कि अगर एक लैंड का टुकड़ा कोलेटरल रखा गया है एक बैंक के पास, तो उसी को 5-6 बैंक के पास कोलेटरल ना बना के रखा जाए। अंडरस्टैंड? हर मतलब एक लैंड का टुकड़ा है, उस पर 10 या 15 लोगों ने लोन दे दिया, तो वो काम नहीं करेगा ना वैसे, फिर वो को एनपीए होके चला जाएगा इंडिया से, वो खत्म हो जाएगा, फिर वो सारे बैंक आपस में लड़ रहे हैं उस एक लैंड के टुकड़े पे, है ना। या एक कंपनी को कोलेटरल बना दिया, एक स्टॉक को कोलेटरल बना दिया, और वही स्टॉक को कोलेटरल बना रहे हैं 5 से 6 बैंक्स के पास। इसीलिए दिस यूनिफाइड लैंडिंग इंटरफेस इज नेसेसरी फॉर अस, वी विल डील विद इट इन डिटेल वंस इट कम्स एट द नेशनल लेवल। अभी बस ये पायलट प्रोजेक्ट है, हमें बस इसके बारे में इंट्रो पता होना चाहिए कि ये क्या है असल में, ठीक है, इसके पीछे की टेक्नोलॉजी कैसे काम करेगा, क्या क्या काम करेगा, वो सब हम बाद में देखेंगे। डन, विद दिस आई विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर डे अहेड। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन हेयर। फॉर एनी इशूज रिगार्डिंग योर प्रिपरेशन, वी मेंटोर्स एट इग्नाइटेड माइंड्स वेलकम ऑल योर डाउट्स। यू कैन कॉन्टैक्ट अस ऑन आर ऑफिशियल हैंडल्स ऑफ इग्नाइटेड माइंड्स। टेलीग्राम का लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक, व्हाट्सएप का नंबर, हर एक चीज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, हर एक चीज़ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हम आप हमारा व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। आंसर राइटिंग पे हमारे डेडिकेटेड प्रोग्राम्स चलते हैं डेली आंसर राइटिंग पे, जिसमें आप आंसर्स लिख सकते हो, ठीक है, आप आंसर्स लिख सकते हो, आप आंसर लिख के हमें सबमिट कर दो, हम आपका आंसर इवैल्यूएट भी कर देंगे, ठीक है। इवैल्यूएशन के बाद आपको एक डिस्कशन भी मिलेगा, वन ऑन वन डिस्कशन होगा, जिसमें आपको ये समझाया जाएगा कि आपके आंसर में क्या क्या गलतियां हैं और कहाँ पे इसको ठीक किया जा सकता है, ठीक है। बिल्कुल हैंड होल्डेड अप्रोच रहेगा अबाउट योर प्रिपरेशन फॉर यूपीएससी, ठीक है। विद दिस आई कंक्लूड दिस डिस्कशन ऑफ टुडे। थैंक यू वंस अगेन।